नमस्कार, जय हिंद, जय गौ माता। सभी भाइयों को राम राम। ये प्रेग्नेंट काऊ है। ये डिलीवरी में 4 से 5 रोज बाकी है। इसका मिल्क रहेगा 14 से 15 लीटर पर डे। एकदम सपूत, देख सकते हो। थन की सफाई, आर्डर क्वालिटी, हाइट, बॉडी स्ट्रक्चर, गल कंबल। ये वीडियो 9 फरवरी 2021 का है। जो भी भाई पहली बार है वो सदस्य लेके, ताकि हर वीडियो आप पर पहुँच सके। सभी भाई से विनती है कि आगे से आगे शेयर करें, ताकि हर किसान भाई के पास पहुँच सके। किसी भाई को लेना हो तो नीचे दिए नंबर पर संपर्क करें। ये मेरी डेयरी पे आज ही उपलब्ध है। सुबह 10 बजे। ये वीडियो 9 फरवरी 2021 का है। एकदम सपूत, हाइट वगैरह, बॉडी स्ट्रक्चर, लंबाई, गल कंबल, आर्डर क्वालिटी, थन की सफाई। भावनगर ब्लड लाइन, एकदम सपूत। सेकेंड इलेक्ट्रिशियन में